एक मेरे गुरु ने एक बार मुझे एक सिखाया था एक चीज़ कि अगर कभी इसमें वीराचार जो स्मशान के साधना है वहाँ पे अगर आप कर रहे हो तो इससे आप आपका प्रोटेक्शन कर सकते हो, लेकिन उसमें एक कैच था। वो प्रोटेक्शन मैं सिर्फ अपने लिए कर सकता हूँ, साथ में अगर कोई मेरा जा रहा है उसको प्रोटेक्ट नहीं कर पाऊंगा उससे। तो इट इज़ टू बी वेरी इफेक्टिव, बट वही कंडीशन था, उन्होंने दिया भी शायद ऐसा इसलिए था कि मैं किसी और को भी लेके ना जाऊँ, क्योंकि एक रिस्क का फैक्टर तो रहता ही है उस साधन में। बट हाँ, ये जो मैं बात कर रहा था वहाँ पे उसके बाद आ जाता है ये पिशाच वाले मैटर। इस चीज़ में ये चीज़ डिफरेंट हो जाता है